भाई जानवरों की गजब का नाम है। भाई सबसे पहले इसको देखो, ये शेर का बच्चा सुबह होते ही अपने बाप के कान पर चिल्ला देता है। तेरी बहन का। अब भाई ये हरामी पिल्ला मास्क लगा के अपने बाप के पास जाके खड़ा हो जाता है। पापा इधर देखो जरा। अब यार ये देखो, अचानक ये सुअर आता है और यहाँ पर कुछ छोड़कर चला जाता है।